इसकी लाइट डीआरएल देखें, हेलोजन बल्ब देखें इसके, आप इसकी लाइट ही देख लें, बहुत डिफरेंट है। You stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज आपके लिए बड़ी खूबसूरत बाइक लेके आया हूँ, यानी कि कावासाकी निंजा बिग बुल का रेप्लिका, जो कि 400 सीसी ड्यूल सिलेंडर है और वाटर कूल है, और सिर्फ 500 किलोमीटर ये बाइक चला हुआ है। तो यहाँ तक कि 0 मीटर की अवेलेबिलिटी भी बहुत कम इसकी मिलती है, क्योंकि ये इतना नायाब मॉडल है कि ये बहुत ही कम बाइक आपको देखने को मिलता है। और जितने भी हमारे डीलर हजरात हैं, उनका मानना यही है कि ये वाहद निंजा का बाइक है जिसका साउंड इतना तेज होता है कि यार एक अलग लेवल का साउंड इसका होता है कि इसको हम खुद बहुत ज्यादा लाइक करते हैं। साउंड चेक करवाऊंगा और आप खुद भी अगर फिजिकली इसको आगे चेक करें तो इस बात को मानेंगे कि इसका साउंड जो है ना वो ऐसे होता है जैसे कि 500 सीसी बाइक का होता है। तो यूज के अंदर बाइक अवेलेबल है, 500 किलोमीटर चला हुआ है और 2024 का ये मॉडल है। तो कंडीशन चेक करवाता हूँ, फिर प्राइस बताता हूँ आपको। सबसे पहले आप इसकी फ्रंट लुक देख ले, चेक करें इसके जरा, इसकी लाइट डीआरएल देखें, हेलोजन बल्ब देखें इसके, बहुत ही खूबसूरत है। इसकी लाइट देखें जी, जो रेगुलर निंजा चल रहा है ये उससे जरा अंटीक मॉडल है और उसका और इसका बहुत ज्यादा फर्क है। ठीक है, ये इसका पास बटन जरा चेक करें, इसके शॉक्स देखें, मैं आपको इसकी सस्पेंशन चेक करवाता हूँ जी। ये देखें जरा, इधर चेक करें, मलाई की तरह काम कर रहा है जी। फ्रंट पे डबल डिस्क ब्रेक है, डबल कैलिबर पिस्टन के साथ, और फ्रंट पे 110 17 का टायर है। और टायरों की ये बुरों से ही आपको पता चल जाएगा कि बाइक बिल्कुल अभी 0 मीटर जैसा। ठीक है, अंदर से भी जरा इंजन आपको दिखाते हैं। इन चीजों से ही पता चलता है कि कितना का बाइक को जंग लगा है, कितना का कौन सारा डस्ट है। तो आप यहां से देख लें कि बिल्कुल नीट एंड क्लीन बाइक है जी। राइट साइड की प्रोफाइल देख लें, फेयरिंग देख लें, बिल्कुल नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा बाइक। ठीक है, इंजन आपको दिखाता हूं। जोंगशोंग का अपना इंजन है, 400 सीसी है। ठीक है, ड्यूल सिलेंडर है। उसके अलावा एग्जॉस्ट की तरफ देखेंगे तो एससी स्पेशल का एग्जॉस्ट लगा हुआ है इसके अंदर। ठीक है, उसके अलावा इसके बैक पे सिंगल डिस्क ब्रेक होती है, सिंगल कैलिबर पिस्टन के साथ। और पीछे वाले टायर की कंडीशन देख लें, चेक करें, 150 70 17 का टायर है, 160 तक का टायर आप इसमें मजीद लगवा सकते हैं। बैक प्रोफाइल देख लें, आप इसकी लाइट ही देख लें, बहुत डिफरेंट है। टिकेटर चेक करें जरा, ठीक है, बैकलाइट देखें, लेफ्ट साइड की प्रोफाइल भी चेक करें जरा, कलर देखें कितना ठीक है यार। ठीक है जी, इसके अलावा आपको इसका मीटर चेक करवाता हूँ। मीटर भी बड़ा खूबसूरत है, ये चेक करें। ठीक है जी, अब आपको इसका साउंड चेक करवाता हूँ। व्यूअर, साउंड आपने चेक किया है, देखा है कितना दबंग और कमाल का और लेवल का साउंड है इसका। एग्जॉस्ट भी आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है, एग्जॉस्ट भी काफी कॉस्टली लगा हुआ है इसको। सिर्फ बाइक को लें, फ्यूल डलवाएं और चलाएं, बड़ा जबरदस्त कंडीशन के अंदर बाइक है। इसकी जो प्राइस डिमांड कर रहे हैं वो 9,50,000 रुपये है। 9,50,000 रुपये में ये बाइक आपको मिल सकता है। 2024 का मॉडल है। 0 मीटर की बात करें तो 12 लाख रुपए के करीब है। तो काफी अच्छे बजट में ये आपको बाइक मिलने जा रहा है। तो जो भी मेरा भाई इंटरेस्टेड है वो हमारे कॉन्टैक्ट नंबर 030340648889 पे रब्ता करें, और 60-40 वाला पैकेज भी आपको इसके अंदर मिल सकता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड अल्लाह हाफिज।